दोस्तों, आपके घर में जो मिस्त्री काम करने के लिए आया है, अगर आपको ये चेक करना है कि उस मिस्त्री को अपने काम की नॉलेज है या नहीं है, तो आप 1 मिनट में इस ट्रिक के जरिए जो है ये चेक कर सकते हो कि भाई उस मिस्त्री को जो है काम की नॉलेज है या नहीं है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, जब मिस्त्री जो है दोस्तों आपकी चिनाई करे, ठीक है, तो वो जो आपका जो ज्वाइंट होते हैं वो अच्छी तरीके से फिल होने चाहिए। जो दर्रे होते हैं अगर उसमें प्रॉपर मसाला ना दिखाई दे तो समझ लेना दोस्तों कि मिस्त्री जो है सिकतड़ है, उसको अपने काम की नॉलेज नहीं है। और दूसरा जो ज्वाइंट्स होते हैं दोस्तों, लेयर बाय लेयर, वो प्रॉपर जो है अल्टरनेट होनी चाहिए, वो ज्वाइंट जो है कटने चाहिए। अगर आपका मिस्त्री जो है ज्वाइंट नहीं काट रहा है तो भी समझ लेना दोस्तों कि इस मिस्त्री को काम की नॉलेज नहीं है। बाद में आपको जो है आपकी दीवारों में क्रैक्स आ सकते हैं, तो ये चीज आपको जरूर चेक करनी है।